सोचना इम्पॉसिबल बोले तो इम्पॉसिबल ची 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 पूरी बाबा इसका मतलब मोटू पतलू ऐसा कभी नहीं देखा। कसम मेरी मरीजों की है रे, एक मरीज नहीं ठीक किया ये रे, अभी किसको ठीक कर दूं ये रे, मेरी सिंधा पापड़ वाली नूम ये रे। पत्तू खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं चलती, पत्तू को छोड़ो। आइडिया अभी जॉन को पिटाई देते हैं। चलो जॉन बाहर आओ, अभी तुम्हें